हाय दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि जो आप लोग जैसे विंडो फॉर्मेट करते हैं तो उसके बाद आप लोग को साउंड की प्रॉब्लम होती है। मतलब कोई भी ऑडियो आप प्ले करते हैं तो वो आपके ऑडियो पे सुनाई नहीं देता है, बजता नहीं है। तो उसकी समस्या को मैं हल करने के लिए मैं इस वीडियो को बनाया हूँ, क्योंकि मेरे साथ भी प्रॉब्लम हुई थी। तो मैं सोचा इस वीडियो को आप लोग के बीच शेयर कर सकूँ। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, और जो बगल में बेल आइकॉन का सिंबल आता है उसको ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं, पहले आपको माई कंप्यूटर ओपन करना है। माई कंप्यूटर ओपन करने के बाद फिर मैं आपको बता देता हूं कि ये देखिए, मेरे पास जो सॉफ्टवेयर है वो सी डाटा पे ये रियलटेक के नाम से पड़ा हुआ है। ये मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसका एड्रेस आपको कॉपी करना है। ये देखिए, आपको यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद फिर आपको जाना है माई कंप्यूटर पे, राइट क्लिक करना है, मैनेज पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको विंडो ओपन हो जाएगी। मेरा कंप्यूटर काफ़ी स्लो है तो थोड़ा वेट कर लीजिए दोस्तों। ये देखिए, ओपन हो चुका है। उसके बाद आपको इस तरीके की विंडो दिखेगी। फिर आपको डिवाइस मैनेजर पे जाना है। डिवाइस मैनेजर के बाद आपको ये देखिए साउंड पे जाना है। उसके बाद ये रियलटेक हाई डिफिनीशन ऑडियो पे क्लिक करना है, डबल क्लिक करना है आपको। तो इस तरीके का विंडो अपडेट हो जाएगी। फिर उसके बाद अपडेट ड्राइवर पे क्लिक करना है, और आपको नीचे वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करना है, ऊपर वाले नहीं, नीचे वाले ऑप्शन पे जहाँ पे लिखा है ब्राउज़ माई कंप्यूटर फॉर डिवाइस ड्राइवर सॉफ्टवेयर। तो यहाँ पे आपको वो जो आपने कॉपी किया था एड्रेस, आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए, मैं पेस्ट कर दिया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपका जो साउंड कार्ड है वो अपडेट हो जाएगा। ये देखिए, मेरा अपडेट हो चुका है, आप देख सकते हैं। मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। अब मैं इसमें कंप्यूटर रीस्टार्ट मांगेगा, ये देखिए। तो मैं आपको रीस्टार्ट करके तो नहीं दिखा सकता, लेकिन आप ट्राई करिएगा तो आपका जो साउंड कार्ड है वो अपडेट हो जाएगा। और जो भी प्रॉब्लम अगर आपको आती है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके मेरे को बता दीजिएगा। ये देखिए, मेरा जो साउंड था वो अपडेट हो चुका है। अब यहाँ पे आप कोई भी चीज़ प्ले करके आराम से सुन सकते हैं। ओके दोस्तों, थैंक यू फॉर